आज हम बनाने वाले हैं चिकन रज़ीला। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले चिकन में थोड़ा सा प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट और यहाँ पे हमने ले लिया है थोड़ा दही और थोड़ा सा गरम मसाला और नमक और यहाँ पे हमने डाल दिया है थोड़ा सा ब्लैक पेपर। अब इसको अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे। अब यहाँ पे मैरिनेट करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर और थोड़ा सा केवड़ा वाटर। अब चिकन को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे चिकन हमारा फ्राई हो चुका है। अब जो बचा हुआ तेल था उसमें हम सारे मसाले डाल देंगे। जो हमारा बचा हुआ ग्रेवी था उसमें हम डाल देंगे। उससे पहले हमने तेल में गरम मसाले डाले हैं, उसमें दालचीनी और इलायची, सारे ग्रेवी उसमें डाल के उसे भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मसाला हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग। अब इसमें फ्राई किया हुआ चिकन डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी दोस्तों तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी सेंड कीजिएगा। चिकन डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे। चिकन को हमें ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है क्योंकि उस चिकन को हमने पहले ही डीप फ्राई कर लिया था। तो इसे थोड़ा सा मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा दही ऐड कर देंगे और यहाँ पे हमने डाला है काजू पोस्तों का पेस्ट और ये दही डाल दिया। हमें थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए था इसलिए इसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और इसमें हमने डाला है थोड़ा दही स्वाद के लिए और इसमें थोड़ा सा जायफल फ्लेवर के लिए कद्दूकस करके डाल देंगे ताकि इससे अच्छा फ्लेवर आए। Sí,